हेलो सांग मैंने पुणी एक नुआ रेसिपी ब्लॉग रे स्वागत। आज आम कदली सहित आलू रेसिपी करने जाऊँ पूरा देसी स्टाइल। तो चलते भिडियो देखा केमी कौन करा पूरा आदिवासी स्टाइल ही तो ये कहि बर्तमान आम कर भिडियो स्टार्ट। तो मैंने देखिपे एपटे मोर कदली गुड़ी को रखीदे ये कदली को रोषे करी एत तो ना अल्प करी आउपटे आम बिलई मसला पूरा बांटिक रेडी करुँचे आउपटे आम चुली भी तैयारी हो सेपटे आम सान भाई कौन आड़े गोटे जाऊँगी बोधे के सेपटे जाऊँगी मो सांग सियाड़े ता सांग बोधे जीव बोधे बर्तमान करवा आम भिडियो स्टार्ट आउ केमी कौन कराऊँगी आप निहाती फास्ट टू लास्ट जाए देखते। चेक करिए।
रोटी करो ठीक नहीं लगता तो सांग मैंने बर्तमान मुझे आम बिले मो सांग मिसिक रोषे कलु तो बर्तमान आम रोषे कर सरीगला आए बर्तमान खाइबा काठी करके आए पर्यटन आम काठी करने बहुत जोर भोक भी लगुच आए बर्तमान शीघ्र जल्दी जल्दी काठी करदे खाइबा केमती कौन लगुच खाई सारा पर आपण बतेबी तो चलते भिडियो लगे मैंने मुझे बर्तमान काठी कर सारी देली बर्तमान धोई सारी आए बर्तमान खाइबा तो चलते